हेलो फ्रेंड्स, हंस वाणी यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं आप लोगों का दोस्त वरुण भाई। दोस्तों, अगर आप अपने फ़ोन में रिंगटोन को सेट करने में बहुत ही ज़्यादा शौकीन हो, न्यू न्यू रिंगटोन को आप सेट करना चाहते हो अपने फ़ोन में, तो इस वीडियो में आप शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए। मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊँगा न्यू न्यू रिंगटोन को सेट करने। मैं जिस टाइप का रिंगटोन को सेट करने बताऊँगा, इस तरह का रिंगटोन को अगर आपको सुनेगा तो सुनकर आपको पूछने लगेंगे फ्रेंड्स कि आपने इस तरह का रिंगटोन को कैसे सेट किया, मुझे भी ज़रा बताओ। इस तरह से आपको पूछने लगेंगे फ्रेंड्स। तो अगर आप अपने फ़ोन में आप सेट करना चाहते हो इस तरह के रिंगटोन को, तो इस वीडियो में आप शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए। वीडियो को थोड़ा भी स्किप मत कीजिए। तो चले तब वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट किए। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ, आप अगर हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ एक घंटी का बटन है, सो नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हमारे हर अपडेट वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल जाए सबसे पहले। तो फ्रेंड्स, आप अपने एंड्रॉइड फ़ोन में न्यू न्यू रिंगटोन को सेट करने के लिए सबसे पहले अपने एंड्रॉइड फ़ोन में आपको एक छोटी सी एप्लीकेशन की ज़रूरत होगी। तो उस ऐप को डाउनलोड करने सबसे लास्ट में बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को इस ऐप को ओपन करके रिंगटोन को दिखा देता हूं, देखिए, और मैं आप लोगों को सुनाऊंगा भी। तो मैं इस ऐप को ओपन कर लेता हूं। तो ऐप को ओपन करने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे आपको देखने को मेरा लोडिंग हो रहे हैं, तो कुछ समय के लिए वेट कीजिए। यहाँ पे लोडिंग हो रहे हैं, तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, लोडिंग हो चुके हैं। तो यहाँ पे आपको देखने को बहुत सारा आपको रिंगटोन आपको देखने को मिल रहे हैं। आप जिस टाइप का रिंगटोन को आप सेट करना चाहते हो उस टाइप का रिंगटोन को आप यहाँ से आप सेट कर सकते हैं। तो मैं आप लोगों को सुना रहा हूँ, सुनिए। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को सभी रिंगटोन को नहीं सुनाऊंगा, नहीं तो वीडियो लंबी हो जाएगी। इसलिए मैं आप लोगों को एक दो रिंगटोन ही सुना पाऊंगा। तो सुन सकते हैं फ्रेंड्स, इस तरह से आपको सुनने को मिलेंगे। इस तरह का रिंगटोन देखिए, आप जिस तरह का रिंगटोन को आप सेट करना चाहते हैं अपने फ़ोन में, उस टाइप के रिंगटोन को आप सेट कर सकते हैं बहुत ही आसानी तरीके से। मान लिया आप इसको सेट करना चाहते हो, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे आपको देखने को मिले रिंगटोन्स, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको अलाउ कर देना है और यहाँ पे आपको यस कर देना है। तो यहाँ पे आपको अलाउ कर देना है, इसको ध्यान से आपको बैक कर लेना है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, आपका रिंगटोन में ये रिंगटोन सेट हो चुके हैं। तो बैक कीजिए। तो इस तरह से आप अपने एंड्रॉइड फ़ोन में न्यू न्यू रिंगटोन को आप सेट कर सकते हैं। जिस टाइप का आप रिंगटोन को आप सेट करना चाहते हो उस टाइप के रिंगटोन को आप सेट कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। इस ऐप को आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर ऐप से। प्ले स्टोर में आपको सर्च कर लेना है डीजे रिमिक्स इलेक्ट्रॉनिक रिंगटोन्स। तो देखिए, तो आज का वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ एक घंटी के बटन है, उस नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हमारे हर अपडेट वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल जाए सबसे पहले। तो चले, तब मिलता है अगले वीडियो में एक न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।